जी अस्सलाम वालेकुम सर जी, ये देख ले, ये आपका सारा सामान निकाल दिया है। सामान अपना आप चेक कर ले। इसमें 4 पैनल ये आपके फ्लोर मैट हैवी वेट में, ये येलो कलर में, और 4 भजन आपके ये कॉक फीडर है। एक आपका ग्रीटो फीडर, एक आपका एग फूड वाला पॉट है, और आधा किलो भजन आपके नर्चर हैंड फीड, ये कबूतर के बच्चों को फीड करवाने वाली। 4 आपके लार्ज वाले नेस्ट बाउल है, और 4 भैया आपके ये कोकोनट मैट इम्पोर्टेड वाले। ये फॉर्मेंटो इम्पोर्टेड, ये मल्टीवाइटामिन, ये 100 ग्राम लूज़ पैकिंग में। एनरोक्योर प्लस है, कैल्शियम, कोलिड, इलेक्ट्रोलाइट, राइज़ा और वीटा फोर्स एस। एक भैया आपका सेब का सिरका, और ये भजन आपके ड्रिंकर है 5 पीस। ये आपका सामान तैयार है, इंशाल्लाह थोड़ी देर में भाई आपको कार्गो हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम ज़ाफ़रान भाई, ये देख ले, आपका सामान निकाल दिया है। एक सेट आपका म्याली का ब्रीडिंग फार्मूला, कैल्शियम, CA+D3, मल्टीवाइटामिन, ईस्लिनियम, और ये टेलोडॉक्स एंटीबायोटिक भाई 20 ग्राम आपकी, 15 ग्राम आपकी कैल्सीलेक्स, 15 ग्राम फर्टिविट, और 15 ग्राम आपकी ओमनीविटा लूज़ पैकिंग में। ये आपका सामान तैयार है, इंशाल्लाह थोड़ी देर में भाई आपको बन्नू के लिए कार्गो हो जाएगा।